हेलो दोस्तों, चलिए जिसको सर्दी खांसी से परेशान है तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत फ़ायदा होगा। अदरक को अच्छे से पानी से साफ़ कर लीजिए, अदरक कद्दूकस कर लीजिए, तुलसी पत्ता है तो तुलसी का पत्ता ले लीजिए और 2 चम्मच गाय का घी डालिए। और उसके बाद आपके पास गाय का घी है तो डालिए, नहीं है तो जो आप यूज कर रहे हैं वो भी डाल सकते हैं। इसमें अदरक डाल लीजिए, तुलसी का पत्ता डाल दीजिए, गुड़ डाल दीजिए और अच्छे से चला के इसको गैस को एकदम कम कर दीजिए। जब लाल हो जाए उसके बाद लिखा एक प्लेट में घी रखिए, घी रख के उसके बाद इसमें अच्छे से फैला दीजिए। ठीक है, उसकी वजह फैला दीजिए। उसके बाद ये जब ठंडा हो जाएगा 2-3 घंटे के बाद तो इसको छोटे छोटे गोल बना के एक डब्बा में रख दीजिए और सुबह में 1 गिलास गर्म पानी के साथ इसको खाइए, बहुत फ़ायदा करता है दोस्तों।